वेलकम स्टूडेंट्स। अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, मैनेजमेंट एज एन साइंस। अभी तक हमने पढ़ा नेचर ऑफ मैनेजमेंट कि मैनेजमेंट का नेचर क्या है, तो उसके में हमने फर्स्ट पढ़ा मैनेजमेंट एज एन साइंस कि मैनेजमेंट क्या होती है, एज एन साइंस होती है। अब नेक्स्ट हम मान के चलेंगे मैनेजमेंट एज एन आर्ट कि क्या मैनेजमेंट एक आर्ट होती है। तो उससे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि आर्ट क्या होती है। तो आर्ट रेफर्स टू द प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज कि जो आर्ट है वो क्या होता है, जो हमारी नॉलेज होती है उसको जब हम प्रैक्टिकली अप्लाई करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, आर्ट बोलते हैं। जैसे कोई कारपेंटर होता है, गोल्डस्मिथ होता है, इंजीनियर होता है, उनके पास क्या होता है, नॉलेज होती है ना। कि जैसे कारपेंटर के पास नॉलेज होगी कैसे लकड़ी की कटिंग की जाएगी, कैसे उसे डिज़ाइन दिया जाएगा, लेकिन क्या उस नॉलेज होने से काम चलेगा? नहीं। जब उसको वो क्या करता है, प्रैक्टिकली उस काम को करता है, तो वो उसकी क्या बन जाती है, आर्ट बन जाती है। समझ में? या फिर हम नॉर्मल कोई एग्जांपल लेते हैं, कोई ड्राइंग करता है, कोई पर्सन कोई सिंगिंग करता है, तो इट मीन्स उसे नॉलेज तो है, लेकिन जब उसे वो प्रैक्टिकली अप्लाई करता है तो वो क्या बन जाती है, आर्ट बन जाती है। तो आगे हम पढ़ेंगे कि क्या मैनेजमेंट आर्ट होती है, तो उसे हम अप्लाई करने के लिए क्या मान के चलते हैं कि उसके फीचर मैनेजमेंट के अंदर भी होने चाहिए। तो आर्ट के कौन कौन से फीचर हैं? फर्स्ट है पर्सनल स्किल। आर्ट की क्या फीचर, फर्स्ट फीचर है कि पर्सनल स्किल होती है। अब कोई भी पर्सन है, आर्ट उसके पास है, तो वो उसको पर्सनली ही अप्लाई कर सकता है, उसके पास वो पर्सनल स्किल ही है, क्योंकि उसके पास नॉलेज है। उस नॉलेज को प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई करना है वो उसकी स्किल के ऊपर डिपेंड करता है, उसके कौशल के ऊपर डिपेंड करता है। और अगर एक पर्सन की नॉलेज दूसरे पर्सन के काम नहीं आ सकती, फॉर एग्ज़ाम्पल एक पर्सन ए है, एक पर्सन बी है। मैंने कहा कि जो ए पर्सन है वो बहुत अच्छा है ड्राइंग में, तो क्या वो बी पर्सन भी ड्राइंग में एक्सपर्ट हो सकता है? कोई ज़रूरी तो नहीं है, क्योंकि जो ए पर्सन है, फॉर एग्ज़ाम्पल दोनों ने ड्राइंग करनी सीखी है, लेकिन उसको प्रैक्टिकली अप्लाई करना कोई ज़रूरी नहीं है दोनों को आए, ऐसा तो कोई ज़रूरी नहीं हो सकता। एक्सपर्ट ए भी हो सकता है। तो इट मीन्स ये क्या, एक पर्सनल स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। तो क्या मैनेजमेंट एक पर्सनल स्किल है? बिल्कुल है, क्योंकि मैनेजमेंट भी क्या होती है, पर्सनली अप्लाई करनी होती है। अब आपको पढ़ा दिया जाता है, आपको समझा दिया जाता है, आपको सिखा दिया जाता है कि मैनेजमेंट क्या होती है, आप उसे कैसे अप्लाई करोगे, लेकिन उसे प्रैक्टिकली अप्लाई कौन करता है? कोई मैनेजर ही करेगा। ठीक है, जैसे हमने पर्सन लिए थे, ऐसे हमने कहा कि मैनेजर ए है और मैनेजर बी है। अब उन दोनों की एफिशिएंसी अलग हो सकती है, उनकी एफिशिएंट दोनों का काम करने का तरीका क्या हो सकता है, अलग अलग हो सकता है। दोनों को डिसीजन बेशक से सेम लेना हो, लेकिन दोनों अप्लाई क्या करेंगे, अलग अलग तरीके से करेंगे, जिसकी वजह से कोई एक बहुत अच्छा बेनिफिट ले सकता है, मतलब बहुत अच्छे से काम कर सकता है, दूसरा नहीं भी कर सकता। इट मीन्स ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, पर्सनल स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है हमारा प्रैक्टिकल नॉलेज। प्रैक्टिकल नॉलेज देखो, हमने पर्सनल स्किल में पढ़ा कि हमें क्या होनी चाहिए, हम कोई जिस पर्सन के पास नॉलेज है वही उसको क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। तो सेकंड भी क्या होगी, प्रैक्टिकल नॉलेज, कि उस हमारे पास जो नॉलेज है उस नॉलेज को हम प्रैक्टिकली अप्लाई कैसे करें, उसके बारे में हमें क्या होनी चाहिए, प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, तो आर्ट में भी क्या होती है कि हमारे पास ऐसा ही होता है कि मान लो हमें ड्राइंग है या फिर म्यूज़िक है, सिंगिंग है, हमें गाना गाना है, तो हर किसी की प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए, वो किस तरीके से गाया जाएगा। ठीक है, तो वो भी क्या होती है, एक आर्ट होती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट भी क्या है, प्रैक्टिकल नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। कैसे? क्योंकि जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल हैं, सिखाए सबको इक्वली जाते हैं, लेकिन उसे अप्लाई कौन करेगा, मैनेजर करेगा, अपनी एफिशिएंसी के साथ, अपनी एफिशिएंसी के साथ कितनी अच्छे से उसको काम कर सकता है। ठीक है, और उसका सक्सेस, जो बिजनेस है हमारे, उसकी सक्सेस किसके ऊपर डिपेंड करती है, कि कोई भी मैनेजर अपनी नॉलेज को कैसे प्रैक्टिकली अप्लाई करता है। ठीक है, तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि मैनेजमेंट भी क्या होती है, एक प्रैक्टिकल नॉलेज के ऊपर डिपेंड करती है कि कैसे हम अपने डिसीजंस को ले, कैसे हम अपनी लीडरशिप क्वालिटी क्या होनी चाहिए, प्रैक्टिकल उसको कैसे अप्लाई करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकें, सक्सेस अचीव कर सकें। उसके बाद है रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच। रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच का मतलब क्या होता है कि जो आर्ट है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, रिजल्ट के ऊपर डिपेंड करती है कि आपका कितना अच्छा रिजल्ट आया। मान लो आप कोई ड्राइंग बनाते हो, अब वो ड्राइंग आपकी बहुत अच्छी बन जाती है, तो हम आपको क्या कहेंगे कि आपकी आर्ट बहुत अच्छी थी। लेकिन अगर वो ड्राइंग अच्छी नहीं बनती तो हम क्या कहेंगे कि अभी इतनी अच्छी नहीं बनी है, उसकी आर्ट इतनी अच्छी नहीं है। तो इट मीन्स क्या है, आर्ट क्या है, एक रिजल्ट ओरिएंट, मतलब रिजल्ट के ऊपर क्या करती है, फोकस करती है, रिजल्ट के ऊपर ही डिपेंड करती है। तो ऐसी मैनेजमेंट भी क्या करती है, रिजल्ट के ऊपर ही डिपेंड करती है कि मैनेजर ने जो डिसीजन लिया वो कितनी एफिशिएंसी के साथ डिसीजन लिया, जिसकी हेल्प से वो क्या कर सकता है, रिजल्ट डिसीजन लेगा, जिसकी हेल्प से हमारा बिजनेस क्या कर सकता है, गेन कर सकता है। ठीक है, उसके बाद है डेवलपमेंट थ्रू प्रैक्टिस। हम क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस के थ्रू डेवलपमेंट कर सकते हैं कि कैसे उस काम को किया जाना चाहिए। अगर किसी पर्सन को डिसीजन अच्छा लेना नहीं आता, लेकिन अगर उस काम को वो बार बार करेगा
बार बार करने से उसकी क्या हो जाएगी, प्रैक्टिस हो जाएगी, जिससे वो क्या कर सकता है, उसके डिसीजन भी अच्छे आ सकते हैं। ऐसे ही आर्ट में होता है कि आप जितनी बार उसकी प्रैक्टिस करोगे उतनी बार वो क्या होता है, अच्छे से कंप्लीट हो जाती है, आप उसको अच्छे इम्प्रूव वे में क्या कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो। तो ऐसे ही हमारी मैनेजमेंट में भी हो सकती है कि आप बार बार ही आपको अलग अलग सिचुएशंस दी जाएंगी, उसमें कैसे करना आपको सिखाया जाएगा, तो उसके बारे में आप बता सकते हो कि कैसे उसे डेवलप कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्रिएटिव पावर, कि हम क्रिएटिविटी के साथ कितना काम करते हैं। देखो आर्ट में क्या होती है, फीचर होती है कि कैसे हम उसको क्रिएटिवली काम करते हैं। क्रिएटिव काम करने का मतलब उसको नए तरीके से कैसे काम किया जाता है। देखो आर्ट में होता है ना कि हर बार एक नई वे में हम उस काम को करने की कोशिश करते हैं, जिससे हम काम को कम्प्लीटली कर सकें और एक न्यू वे में कर सकें, ठीक है। तो मैनेजमेंट में भी क्या होता है, क्रिएटिव पावर होती है। जैसे एम्प्लॉयज़ को अगर हमें मोटिवेट करना है, तो मोटिवेट करते टाइम हमें क्या करना पड़ेगा, नई नई टेक्निक्स का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम मोटिवेट नहीं करेंगे तो कोई भी ह्यूमन पावर अच्छे से काम नहीं कर सकता। अगर एक ही मोटिवेशन मेथड हम हर एम्प्लॉयज़ के ऊपर लगाएंगे तो भी काम नहीं हो सकता, क्योंकि हर किसी की थिंकिंग अलग होती है, हर किसी की नीड अलग होती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट भी क्या एक क्रिएटिव पावर है, हमें क्रिएटिव तरीके से क्या करना पड़ता है, काम करना पड़ता है, डिसीजंस लेने पड़ते हैं। तो इन कंक्लूज़न हम कह सकते हैं कि जो मैनेजमेंट है वो क्या होता है, एक आर्ट होती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या करते हैं, मैनेजमेंट इन द फॉर्म ऑफ बेस्ट वर्क टेक्निक हेल्प द मैनेजर टू फेस एवरी टाइप ऑफ सिचुएशन सक्सेसफुली। क्योंकि मैनेजमेंट क्या होती है, एक ऐसी मैनेजमेंट में एज एन आर्ट क्यों मान के चलते हैं, क्योंकि इसमें अंदर क्या होती है, हमें बेस्ट टेक्निक्स के बारे में सिखाया जाता है, जिसकी हेल्प से हम बिज़नेस के अंदर जो भी हमारी सिचुएशंस आने वाली है या फिर जो हम प्रॉब्लम्स आने वाली है, हम उसको क्या कर सकते हैं, फेस कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको समझ आया?